दोस्तों इस परिंदे में आपको अल्लाह ताला की कुदरत नज़र आएगी। दोस्तों इस परिंदे का नाम है वुड पेकर। ये इस तरह अपने घर का सुराख बनाकर अपना घर बनाता है। लेकिन जिस हिसाब से ये अपनी दरख्त पर चोंच मारता है, यहाँ किसी इंसान का दिमाग होता तो वो फट कर रह जाता। वुड पेकर सुराख करते वक्त 1400 ग्राम यानी 1.2 टन का फोर्स लगाता है। अब देखो ये अल्लाह ताला की कुदरत है कि सबसे पहली चीज़ तो वुड पेकर का दिमाग छोटा होता है, जिससे दिमाग पर ऑल ओवर स्ट्रेस कम लगता है और इसकी हाई बुलेट बोन पूरी को लपेट कर काम करती है। साथ ही इसके दिमाग में एक लहर है जो इसको बचाती है। माशाल्लाह, कमेंट में सुभान अल्लाह जरूर लिखें।